मार कब्र फातिमा ज़हरा को कर दिया, जारी है फिर भी जुल्म का उम्मत में सिलसिला। ले लो जो नाम कातिल ज़हरा तो है सजा, सदियों के बाद भी है वही जुल्म और जफा। सोचा कभी नहीं था कि ये दिन भी आएगा, पढ़ना है जुर्म में कद ज़हरा पे फातिहा।